दुनिया की 3 सबसे जानलेवा और खतरनाक पक्षी, अगर आपका इनसे सामना हो जाए तो वहाँ से तुरंत 911 हो जाना। नंबर 3, कैसुअरी। ये दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी है जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। ये पक्षी हर साल कई लोगों को मौत के घाट उतार देता है। इस पक्षी का सबसे बड़ा हथियार इसके पैर हैं, जो 5 फीट लंबे होते हैं, जो कि बहुत नुकीले और मजबूत होते हैं। ये अपने पैर से किक मार के किसी को भी अधमरा कर सकते हैं और जरूरत पड़ने पर जान से भी मार सकते हैं। नंबर 2, यूरोपियन हेरिंगल। ये पक्षी इंसानों पर हमला करने के लिए बदनाम है। ये ज्यादातर खाना चुराने के लिए ही इंसानों पर झुंड में हमला करते हैं। इनके हमलों से इंसान काफी घायल हो जाते हैं। अगर आपने इन पक्षियों को कभी झुंड में देख लिया तो अच्छा होगा कि आप कहीं सेफ जगह छुप जाएं। नंबर 1, ऑस्ट्रिच। ये दुनिया का इकलौता पक्षी है जो इंसानों को अपने ऊपर बैठाकर भाग सकता है। ऑस्ट्रिच 70 किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ सकता है। इसकी सबसे जानलेवा हथियार इसके चोंच और पैर हैं। हर साल इसके पैरों 2-3 लोग मारे जाते हैं।